बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे। अल्लाह ताला सबको ऐसे ही अपनी अपनी जगह पे खुश खुरम रखे। अच्छा, तो फ्रेंड्स आज मैं आप लोगों के लिए बना रही हूँ जी हलीम। हलीम बनाने की जो मुझे इंस्पिरेशन मिली है, टू बी वेरी ऑनेस्ट, वो मुझे मिली अपनी वालदा से। क्योंकि मैं बचपन से उनसे सुनती आ रही हूँ कि हमारी जो फलां पड़ोसन थी वो इतनी अच्छी हलीम बनाया करती थी, ये डाला करती थी, वो डाला करती थी, और 3-3 दिन ऐसे उसमें एफर्ट लगाई जाती थी। तो वहाँ से इंस्पायर होकर मैंने सोचा क्यों ना इसको ट्राई किया जाए। लेकिन सॉरी अम्मी, आज मैं आप वाली रेसिपी लंबे वाली नहीं फॉलो कर सकती क्योंकि थोड़ा सा टाइम का मसला है। तो शॉर्ट तरीके से मैं आपको बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल हलीम बनाना सिखाऊंगी। बट थैंक्स टू अम्मी जी। मुझे हलीम कभी पसंद नहीं है बट उन्होंने मुझे इंस्पायर किया। तो फ्रेंड्स वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा। आप लोगों की फिर शिकायत आती है कि वीडियो जो है वो लंबी हो गई है, और चैनल को थोड़ा सपोर्ट कीजिए प्लीज़। आप लोगों के सपोर्ट की, आप लोगों की दुआओं की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और वीडियो को मैंने 2 पार्ट्स में डिवाइड किया है ताकि ज़्यादा वो लंबी ना हो जाए। तो पहले पार्ट में मैं आपको दिखाऊंगी। इस एक्चुअली हलीम के बहुत सारे स्टेप्स हैं। तो पहला जो स्टेप है वो मैं आपको 1 बाय 1 करके दिखाती हूँ। तो फ्रेंड्स हलीम बनाने के लिए जो दालें वगैरह मैंने यूज़ की हैं वो मैं आपको बता रही हूँ। ये मैंने इनको कप्स में इसलिए डाला कि ये मेजरिंग कप्स हैं, ठीक है। इनमें क्वांटिटी जो है वो मैटर करती है। ये इस साइज़ का आप एक कप ले लें और इसमें आपने अच्छा, जो हलीम बनाने के लिए पहले गंदम इस्तेमाल की जाती थी, बहुत सारी जो और भी मुख्तलिफ़ चीज़ें इस्तेमाल की जाती थी और काफ़ी टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस था। लेकिन इसमें आप 3 दालें भी डाल सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि आप 6-7 दालें डालें। इसमें मैंने सबसे पहले लिए चने की दाल, पहले इसको मैं इसमें डाल लूँगी। फिर है हमारे पास जितनी आपने चने की दाल ली है फ्रेंड्स, ये देखें ज़बरदस्त मसूर की दाल बड़ी खूबसूरत लग रही है, कितनी प्यारी इसकी लुक आ रही है। उससे थोड़ा कम लेंगे आप मसूर की दाल, उससे थोड़ा कम आप लेंगे मूंग की दाल। दालें आप अपनी मर्ज़ी से ले सकते हैं, ठीक है। एक भी दाना ज़ाया नहीं होना चाहिए, फिर इसमें बरकत आती है। और ये लास्ट पे हमने लिए दाल माश, ठीक है, इसको हमने डाल दिया। और किसी भी ब्रांड के आप चावल जो हैं वो ले सकते हैं, ठीक है। 1 कप चावल मैंने इसमें डाल दिया। अब हम इन दालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखें, इस सारे मटेरियल को हमने ऐसे क्या कर लिया, हाथों से मिक्स कर लिया। और अब हमने इसको 3-4 पानी में से गुजार के धो के 3-3 दिन तक नहीं रखना फ्रेंड्स, आपने इसको जस्ट आधे घंटे के लिए आपने इसको भिगो देना है, ठीक है। फ्रेंड्स जब तक हमने दालें जो है वो भिगो के रखी हैं, तब तक मैं आपको ये वाला स्टेप बता देती हूँ। आपने करना क्या है कि आपने बोनलेस चिकन लेना है। आप मटन या बीफ कुछ भी ले सकते हैं, ठीक है। मैंने चिकन लिया, चिकन के पीसेस लिए, 3-4 बड़े वाले पीसेस ले लें। और आपने उसको क्या करना है कि प्रेशर कुकर में आपने चिकन स्टॉक तैयार करना है। चिकन स्टॉक तैयार करने का तरीका कोई इतना मुश्किल नहीं है। आपने जस्ट क्या करना है कि चिकन को डाल लेना, बोनलेस चिकन जो बगैर हड्डी वाला, ठीक है। और उसमें आपने थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा 1 टीस्पून के करीब आपने ऑयल डाल लेना है, ठीक है। और फिर आपने थोड़ा सा पानी डाल लेना है, थोड़ा ज़्यादा ही डाल लें बेशक, क्योंकि आपने वही वाला पानी बाद में जो है वो दालों के लिए भी इस्तेमाल करना है। तो इस तरह से आपने चिकन जब बॉयल हो जाएगा तो आपने उसको निकाल के उसके इस तरह से रेशे कर लेने, ठीक है। रेशे करने के बाद आपने उसको हल्का सा, जब वो खुश्क हो जाए, हल्का सा आपने ऑयल में फ्राई कर लेना है। तो ये एक स्टेप हमारा कंप्लीट हो जाता है। इसको आप साइड पे रखेंगे। ये हम कब ऐड करेंगे हलीम में, ये मैं आपको बताऊंगी। फ्रेंड्स ये जो मैं आपको बता रही हूँ ये सारा कुछ हमने गार्निश के लिए करके रखा है, ठीक है। ये मैंने लिए हैं नींबू। वैसे तो बीच में से इसके बीज जो है वो निकाल देने चाहिए, बट मैंने नहीं निकाले। ये थोड़ा सा हमने चाट मसाला लिया है, ये मैंने लिए हैं हरी मिर्चें, और ये मैंने अदरक कोशिश करें कि आपने अदरक जो वो लंबी लंबी काटनी है। मेरे पास तो यही मौजूद थी, छोटे साइज़ वाली। कोशिश करें लंबी लंबी, जितनी काटेंगी वो इतनी खूबसूरत लगेगी। फिर हमने ये पुदीना लिया है, ठीक है, दूर दूर करके हमने रख दिया। और ये जो लिया मैंने, ये मैंने प्याज को ऑयल में फ्राई कर लिया था, सही ठीक वाला ब्राउन कर लिया था, ठीक है। ये सारी चीज़ें जो है जब हलीम हमारी तैयार हो जाएगी हम उस पर गार्निश कर देंगे, ठीक है।
फ्रेंड्स ये वाला जो प्याज है ये एंड पे हमने इसका तड़का बनाने के लिए इसको मैंने फ्राई किया है। कैसे इस्तेमाल होगा ये तो हम एंड पे देखेंगे, लेकिन आपने इसको फ्राई करके सही ठीक से ब्राउन करके आपने इसको एक कागज़ पे या आपके पास बटर पेपर है आपने खुली प्लेट में निकाल लेना है, खुश्क हो जाए ताकि ऑयल सारा जो है, तो इस तरह से आपने इसको एक प्लेट में रख लेना है। बाकी स्टेप मैं आपको बाद में बताती हूँ। दोस्तों शेफ़ के अपने कोड वर्ड्स होते हैं, ठीक है। वो कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि हम सोच रहे हैं पता नहीं उन्होंने क्या डाला। बेसिकली ये एक जायका मसाला होता है, इसमें कुछ भी नहीं है, सिर्फ खुश्क धनिया है, थोड़ी सी खुश्क धनिया जो है वो और थोड़ी काली मिर्च है और थोड़ा सा हमारे पास गरम मसाला है। तीनों चीज़ों को पीस के थोड़ा बारीक पीस पीस लीजिएगा आप। तो ये हमने मिक्स करके एक मसाला तैयार कर लिया, इसको जायका मसाला कहते हैं। इसमें आपने चिकन पाउडर भी डालना है, लेकिन मुझे चूँकि चिकन पाउडर नहीं मिला इसलिए मैंने उसको स्किप कर दिया। डालेंगे तो बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा, ठीक है। मैंने लिया है ये ज़ीरा हम एंड पे इससे ऑयल को गर्म करके इससे कड़काने के लिए, इसको तड़का लगाने के लिए जो हलीम जब हमारी तैयार हो जाएगी उसके लिए रखा है, ठीक है। अच्छा दोस्तों, अब इस स्टेप में मैं क्या करूँगी कि ये जो दालें हमने भिगो के रखी थी, हमने इनको आधा घंटा हो गया, इसको आप शिफ्ट कर देंगे कढ़ाई में। मैंने आज सिंपल कढ़ाई ली है, नॉन स्टिक वाली नहीं ली। ये सारी आप हाथों से करेंगे तो ज़्यादा बेस्ट है, ठीक है। भाईजान ज़रा कैमरा इधर लगाएं, देखें सारा का सारा जो है आप हमने ये बॉल जो है साफ़ करना है। तो जो दालें उनको मैंने ऐसे डाल दिया है, कढ़ाई में शिफ्ट कर दिया। आप क्या करेंगे कि इनको थोड़ी देर के लिए 15 मिनट के लिए लो फ्लेम पे आप इनको पकाएंगे, गलने के लिए छोड़ देंगे। और इसके ऊपर जो थोड़ी सी जाग बनती रहती है काइंडली इसको आप उतार लीजिए, उससे ये कि टेस्ट आपका अच्छा बनेगा। वो जाग इसके ऊपर जो है वो नहीं बननी चाहिए, ठीक है। फ्लेम बहुत ज़्यादा हाई भी नहीं होनी चाहिए, लो भी नहीं होनी चाहिए, बस मीडियम सा फ्लेम आप रखते हैं और इसको डाम के रखते हैं कवर करके। ये दालें मैंने इसमें शिफ्ट कर दी हैं। दाल हमारी ऑलमोस्ट जो है वो निकलने वाली है। उसको थोड़ी देर के लिए हम प्रेशर कुकर में भी डालेंगे। उसके साथ हम डालेंगे फ्रेंड्स एक छोटा कटा हुआ टमाटर और अदरक लहसुन का पेस्ट और चॉप की हुई एक अदद प्याज और हरी मिर्चें, ठीक है। ये जाएंगी इसके अंदर। उसके अलावा जो हमने मसाला जात जो डालने हैं वो हमारे पास से 1 टीस्पून हलीम मसाला आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। और 1 टीस्पून हमारे पास जो है वो नमक है, नमक ध्यान से डालिएगा। और हल्दी है, लाल मिर्च और ज़ीरा, ये सारी चीज़ें जो है हमने डाल के इसके अंदर ये सारा कुछ मिक्स करके हमने प्रेशर कुकर को 5 मिनट के लिए बंद कर देना। चलिए हम देखते हैं कि क्या हमारा जो है हमारी जो दाल है वो गल चुकी है। 15 मिनट कंप्लीट हो चुके हैं, बस अब हम इसको शिफ्ट करेंगे। तो फ्रेंड्स आप जैसा कि आप देख सकते हैं कि मेरे पास ये प्रेशर कुकर मौजूद है और इसके अंदर जो है वो चिकन स्टॉक जो है वो पहले से मौजूद है। वही वाला चिकन स्टॉक है जिसमें हमने चिकन को बॉईल किया था और हमने कुछ भी नहीं किया, उस पानी को आपने वेस्ट नहीं करना। उसी में हम उठा के इस दाल को शिफ्ट कर देंगे। फ्रेंड्स मैंने इसमें जो दाल थी वो उसको मैंने चिकन स्टॉक में डाल दिया। अब मैं इसमें डालूँगी वही सारी चीज़ें, जैसे कि इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट है, टमाटर है, प्याज और हरी मिर्चें, ठीक है। ये सारा मैं इसमें शिफ्ट कर दूँगी। सब मैंने इसमें शिफ्ट कर दिया। फिर ये सारे मसाला जात मैंने इसमें डाल दिए। और प्रेशर कुकर को आपने 5 मिनट के लिए बंद कर देना। फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि दाल की जो शक्ल है वो कुछ इस तरह की हो गई है। और अब मैंने क्या करना है कि इसको ग्राइंडर में डाल के ग्राइंड कर लेना है, ठीक हो गया, ताकि ये थोड़ी सी थिक हो जाए। थोड़ा थोड़ा करके आपने इसको ग्राइंड कर लेना है। अब इसको हमने ग्राइंड कर लिया है।
फ्रेंड्स हलीम माशाल्लाह से हमारी थिक हो चुकी है और देखिए इसका एक ज़बरदस्त सा टेक्सचर भी फील हो रहा है। लेकिन इसको एक अच्छा सा कलर देने के लिए फूड कलर हम इसमें डालेंगे, ऑप्शनल है लेकिन मैं ज़रूर डालूँगी क्योंकि मुझे बहुत पसंद है। आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा, ये देखिए इसका कलर कैसे ज़बरदस्त सा हो गया। अच्छा, फूड कलर हमने डाल दिया। अब मैं इसमें डालूँगी जायका मसाला जो मैंने ऑलरेडी प्रिपेयर करके रखा था। ये भी मैं इसमें मिक्स कर दूँगी। जी जनाब, इसको मिक्स करने के बाद अब इसमें जाएगा चिकन। वही चिकन जो मैंने ऑलरेडी जिसको मैंने रेशे करके बॉयल करके इसके रेशे करके रखे हैं। ये देखिए फाइनली चिकन हम इसमें डाल रहे हैं। ये देखिए थोड़ा इसको अब मीडियम फ्लेम पे पकाएं। तो अब हम जो है इसका लास्ट स्टेप करने वाली हूँ मैं। उसमें आपने कुछ नहीं करना है, सिर्फ ऑयल को अच्छे से गर्म कर लेना फ्रेंड्स। उसी ऑयल में जिस ऑयल में आपने प्याज को ब्राउन किया था, फिर आपने उसमें ज़ीरा डाल लेना अपने हिसाब से और डाल के इसको खूब कड़का लेना ऐसे। और जब ये बिल्कुल गर्म हो जाएगा फिर आपने इसको उठा के हलीम में तड़का लगा देना है। ठीक है, मैं अभी आपको लगा के बताऊंगी। ऑयल बहुत ज़्यादा गर्म है, आपने इसको एहतियात से डालना है। थोड़ा थोड़ा करके चलिए फ्रेंड्स, अब हम इसको डिश आउट कर लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चूँकि हलीम है तो इसमें कोई मसला नहीं है कि थोड़ी सी इधर उधर ये लग भी गई, गिर भी गई। इसका थीम ये अच्छी तक वैसे लगती है। इसको थोड़ा थोड़ा करके डाल रही हूँ। अब मैं इसको गार्निश करने जा रही हूँ। ये प्याज इसके ऊपर डाल देंगे ऐसे, और फिर पुदीना भी डाल देंगे। ज़बरदस्त सी हमारी लुक आ रही है। ये हमने इसको गार्निश कर दिया अदरक के साथ। वाह ज़बरदस्त। थोड़ा सा चाट मसाला भी डाल दें।